तो कैसे हैं आप? तो यार माज ने चूल्हे भी लिए हैं, बर्ड्स भी लिए हैं, कबूतर कबूतर आपको हम सब चीज़ें दिखाने वाले हैं। आज बहुत एंजॉय करेंगे। गाइस हमने 5 से 30 के लिए चूजे, और गाइस हम इसे बाजरा पानी और इनकी सफाई करते हैं सब कुछ। मुझे आप इनको क्या क्या डालते हो? बाजरी और पानी डालते हो इनको। देखते हैं पहले बाजरी और पानी पड़ा भी है या ऐसे बजूड़। हाँ पड़ा है, मतलब ये जिम्मेदार है। अच्छा आप इनकी सफाई भी करते हो? कितने दिन के बाद? आज भी सफाई की है। अच्छा नोमी आप बताओ, आप क्या करते हो इस पिंजरे में? हम जाके सफाई करते हैं और इन तोतों का ख्याल रखते हैं। तोतों का ख्याल भी रखते हो। आपके पास असलान नुमान क्या क्या आपको क्या अच्छे लगते हैं? कबूतर, तोते, कॉकटेल? मुझे सब कुछ अच्छा लगता है। अच्छा अभी तो आप चूजे वगैरह ले रहे हो ना, ये जो चूजे हैं आपको ये ज़्यादा अच्छे लगते हैं? कितने का एक चूजा लेते हो? 30 का। 30 रुपये का एक चूजा। और ये पाल भी रहे हैं या ऐसे? ये तो कहते हैं, ये कहते हैं मर जाते हैं और आप कहते हो पाल रहे हैं। ऐसे लोगों का वहम होता है। अच्छा वहम होता है, वाह जी वाह। अच्छा ये इसको कारोबार के तौर पर भी रख सकते हैं, मतलब इनको रखें बढ़ाएं फिर इनको बेचें फिर पैसे आ सकते हैं? ये तो मैं नहीं कहूँगा। अच्छा अच्छा असलान आप बताओ, आपको क्या अच्छा लगता है? लव बर्ड्स, ये वाले जो बैठे हैं बहुत प्यारे हैं। अच्छा हाँ ये भी एक दूसरे से प्यार भी कर रहे हैं। देखें अच्छा इन्होंने अंडे वगैरह या बच्चे वगैरह भी निकाले हैं? अभी तो अंडे दिया, आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ हम। अच्छा मुझे आपको अच्छे क्या लगते हैं? बजरी, यक्का चीज आपको अच्छा लगता है? अच्छा सारे के सारे ज़्यादा अच्छा क्या लगता है? मुझे यक्के अच्छे लगते हैं, इसको सही यक्के अच्छे लगते हैं। नोमी आप बताओ आपको क्या अच्छे लगते हैं? ग्रीन पैरेट। ग्रीन पैरेट, ग्रीन पैरेट कहाँ है? ये वाले, वाह ज़बरदस्त। अच्छा इधर आ जो सारे, ये आप बताओ ये कितनी है? इनको कभी गिनना है ये वाले जो है बजरी तोते? 21 हैं? 21 वो 21। पहले हमारे पास ना सिर्फ 7-8 ही ऐसे थे, ब्रीड होते तो फिर अब बढ़ गए हैं। अभी वो बच्चा भी है। अच्छा सही, बच्चे भी बैठे हुए हैं, बच्चे वगैरह भी बैठे हुए हैं, वाह जी वाह। तो ये इनके घर ये किसने बनाए थे इतने प्यारे प्यारे सेटिंग? तो बनाए हैं। अच्छा सारे के सारे तार के साथ जोड़ा था ना? अच्छा ये वाली तार जो है ना, ये वाली इस तार के साथ जोड़ा अच्छी था। होती है। अच्छा इनको भी बाजरी वगैरह डालते हो आप लोग? अच्छा देखें जी इतनी प्यारे और भी कलर हैं, बस यही है नीले पीले वाइट? यही है वो। हमारे पास एक कलर नहीं है। अच्छा आगे लेने का इरादा है या बस इतने ही लेने हैं? लेंगे। अच्छा ये वाला तो खुड्डा फ्री पड़ा, फिर इसमें क्या डालोगे आप लोग? इसमें ये एक नया चीज सरप्राइज है आपको, नया चीज लेंगे। अच्छा इसमें नया चीज़ लेंगे। तो आप बताओ, अगर ये वाला जैसे खाना पड़ा है, अगर आपको मौका मिला आप इसमें क्या रखोगे? मैं हाँ लॉयन का बच्चा, वो तो उसके लिए तो लाइसेंस भी होना चाहिए। मुझे आप बताओ, अगर आपको ये वाला खुड्डा मिले आप इसमें क्या रखोगे? क्या? टाइगर रखोगे आप? ओ तेरी खैर। नोमी आप क्या रखोगे? क्या? टाइगर आप भी टाइगर रखोगे? आपको तो फिर खा जाएगा, मुझे और आप दोनों को तो खा जाएगा। हाँ ये वाला मकाओ पैरेट। आप लायन भी रखोगे? लायन तो ये रखेगा, फिर तो चीता और लायन लड़ेंगे, फिर आप दोनों फिर लड़ोगे आपस में। आप मोर रखोगे? हाँ मोर भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, मोर अगर आप रखो, क्योंकि देखे ना ये वाली खुली जगह भी है, इसमें ये वाला पिंजरा भी पड़ा है। और ये क्या है? ये डव्स किसी को अच्छे नहीं लगते, किसी ने भी नहीं कहा डव्स के नाम। मुझे अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे। ये डव्स अच्छे लगते हैं। ये भी बाजरी वगैरह खाते हैं ना? अच्छा ज़बरदस्त। अच्छा ये देखें ये भी बैठे हुए हैं। अच्छा इनकी चिक्स वगैरह की रौनकें देखें। अच्छा ये आपको इन सब में से कौन सा अच्छा लगता है? न्यू वाले कौन है? माज इधर आप आकर बताओ, न्यू कौन से कलर लिए हैं? मुझे आपने इधर ऊपर मुँह करो। ये दो। अच्छा ये दो न्यू हैं। अच्छा हाँ अच्छा एक ग्रीन है और 2 पिंक है, ये आज के न्यू है। और आप क्या कहते हो, इनको पाल लोगे पक्का? पक्का। अच्छा वो मलिक ने क्या कहा था आपके कबूतरों के नाम? स्याह कबूतर है मलिक ने कबूतर का, ये जो कबूतर है ना, ये खूबी जो वो बैठी है, इसे कबूतर के साथ रखा। वही मलिक कह रहा था। अच्छा वो कहाँ क्या है भला? वो ये दूसरी बस्ती का। अच्छा दूसरी बस्ती, बोलते उसको मलिक है। हाँ ये तो यार ये जो वाइट होते हैं ना, इनकी चला के देखो कलर करती है, देखो। अच्छा कलर देखें, वो इतनी प्यार। लेकिन ये मुझे तो नहीं लगता ये ओरिजिनल हो, क्योंकि इसके मशीन से बने हुए हैं। मशीन से बनने होते हैं। तो माज फिर आप धोखा खा कर ले आते हो इनको। मुझे आपका ये येलो वाला पसंद क्या है? आप इसे हर वक्त उठाए रखते हो हैं? अच्छा इनको कुछ खिलाते हो या बस वही बाजरे ही खाते हैं? बाजरे। तो अच्छा वो देखो यार, वो देखो वो उसमें जा रहा है अंडा।
वो देखते हैं, मेरे ख्याल में ये ब्रीडिंग वगैरह करने का इनका शौक है अभी। और ये हमारा बाजरा पड़ा है, ये डाल के अच्छा, मैंने आप चारों से एक सवाल करना है, इतनी आपने इनका अच्छा अच्छा सेटअप बना रखा है, इसमें लेकिन एक झूला नहीं है, क्या वजह है? झूला बना लेंगे। हाँ, झूला बना लेंगे। आज बनाए यार, थोड़ा तार का मसला खत्म हो गया, अब यहीं पे लगा रहे हैं। अच्छा, तार का मसला है। अब पहले तार लेने छूट जाएगा ना, अच्छा। तार लेने जा रहे हैं। हाँ हाँ। अच्छा, ये इतनी बड़ी जो स्टिक है, ये किस चीज़ का जो यहाँ तक फैली हुई है? यहाँ पर बैठते हैं। अच्छा, सारे। अच्छा, ये देखे ना, ये इतनी बड़ा सेटअप बनना हुआ है, जो इस जगह पे कबूतर तोते वगैरह बहुत थोड़े हैं, क्या वजह है? इस जगह पे आप ज़्यादा रखो ना, ताकि इस जगह पर ये भी इधर भी ब्रीडिंग ज़्यादा हो। ये ना भी ब्रीडिंग पे ब्रीडिंग से ब्रीडिंग कर रहे हैं, उन्हें छोड़ देंगे, वो सिर्फ एक ही है ना। अच्छा, वो भी ब्रीडिंग कर रहे हैं ना, ब्रीडिंग कर रहे हैं, ब्रीडिंग के फिर गर्मी आ जाएंगे, मर जाएंगे। गर्मियाँ अच्छा। अंडे इनके खराब हो जाते हैं गर्मियों में। अच्छा, हाँ, गर्मियों की वजह से, गर्मी की वजह से ख़राब है। तो जैसे फिर ये गर्मी आ रही है, तो फिर आप इसका क्या इंतज़ाम करोगे? ये तो गर्मी की वजह से मर जाएंगे ना। हम इसको बाहर छोड़ देंगे। आप इसे बाहर छोड़ दोगे? ये जैसे जैसे फिर गर्मी आ रही है, फिर गर्मी की वजह से ये मर तो नहीं हम जाएंगे? यहाँ कपड़ा डालेंगे, अगर गर्मी आती है तो कूलर पंखा लगा देंगे, अच्छा, आपको हवा जाके रहेगी ठंडी ठंडी। हाँ, कूलर पंखा का फिर इंतजाम किया हुआ है आपने? अच्छा, पूल बना देंगे पूल, पानी वाला पूल। वाह जी वाह, इतने फिर पैसे कहाँ से आ पाएंगे? हम ले ईद आ रही है, पैसे इकट्ठे करके। अच्छा, वाह जी वाह। तो मुइज़ भी कुछ काम करेगा या बस ऐसे ये देखते रहेगा? करोगे, सही। अच्छा, तो फिर सर्दियों में आप क्या कर दिए? इतनी खुली जो होती है। हाँ, लगा देते हैं। अच्छा, ऊपर इस जगह पे यानी कि कपड़ा वगैरह मोटी धात में। और ये जो है ना, ये गर्मियों को ठंडा अच्छा, ऊपर छत के ऊपर ये लगा रखे, इसका क्या फायदा है? गर्मियों में ठंडा रहता है और सर्दियों में गर्म। वाह, फिर तो ये अच्छा, ये सर्दी की वजह से या गर्मी की वजह से कोई आपके बर्ड्स वगैरह मरते भी हैं? कभी कभी मरते जब फुल गर्मी हो और अंदर। हाँ हाँ, कभी कभी मार जाते हैं, यानी कि आप फुल अपने तौर पर एहतियात करते हो। अच्छा, सही। तो इनका पानी रोजाना का ताज़ा होता है या ऐसे बस? ताज़ा पानी। ये तो मुझे बहुत गंदा लग रहा है, ये देखिए, मेरे ख्याल में सुबह से। इनकी ड्यूटी लगाई है, ये भूल गए आज। अच्छा, हाँ हाँ, तो सफाई भी किया, आप दिखाते हैं। अच्छा, सही, जबरदस्त। सफाई क्या क्या आप लोगों ने क्या मुझे दिखा? इसमें क्या है, ये क्या है? इसमें मुर्गी है और हमारी महारानियां बैठी हैं। महारानियाँ? अच्छा, दिखाएं। ये साफ किया है, नहा रही हैं मट्टी में। अच्छा, आज हमने ये साफ किया है, ये अभी जो मिट्टी अच्छा, ये भी टूटा हुआ था, अभी भी टूटा हुआ है, हमने इसे निकाला है। अच्छा। यहाँ मिट्टी डाली है और इसे भी साफ किया है। अच्छा, जबरदस्त। और क्या क्या किया है? और इन्हें खाना इसमें आपने लाइटिंग वगैरह का सिस्टम भी कर रखा है? यहाँ पर लकड़ी के जाले लगे हुए थे, साफ कर दिए। अभी थोड़े अभी भी हैं। हाँ, थोड़े थोड़े हैं वैसे। अच्छा, जबरदस्त यार, इतनी। अच्छा, आप इधर आ जाओ ना, आप चार हैं यानी कि दोस्त हो, ये एक ही साइड पे और एक ही काम करते रहते हो और इस तरह? अच्छा, यार बहुत शौक है, मजा आता है। अच्छा, व्लॉगिंग वगैरह भी आप करते हो? तो आपका फेवरेट व्लॉगर कौन है जो आप ये देखते हो इन सब चीज़ों को? आपका कौन फेवरेट? मिस्टर बीस्ट। मिस्टर बीस्ट आपका? मिस्टर इंडियन है का। मिस्टर इंडियन है का, वो जो कार बनाते हैं वो वेल्ड करके। अच्छा, आप? मेरा मिनी का पेट। मिनी के सारे के सारे यानी कि पेट्स वगैरह देखते हो, इसी वजह से आपको पेट्स का शौक है? मुझे सिर्फ मिस्टर बीस्ट। मिस्टर भी, हाँ, दुनिया का नंबर 1 व्लॉगर है। लेकिन हाँ, उसको पाकिस्तान का हो तो फिर पता लगेगा। तो मुझे शहर में देहात मुल्तान वाले वो भी अच्छे हैं। तो ऐसा आप शहर में देहात वाले को कोई पैगाम देना चाहते हो? जी हाँ। क्या कहना चाहते हो? शहर में देहात का मैं व्लॉग देता हूँ और उनको सब्सक्राइब भी करता हूँ। अच्छा, नहीं, वो अगर आप उनको कुछ कहना चाहते हो अपने उनके बर्ड्स के हवाले से या कुछ इस तरह? वो बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं। अच्छा, ठीक। आप कुछ उनको कहना चाहते हो? आपको कौन सा SW पेट है ना, आप उनको कहना चाहते हो वलीद या मामू को कुछ? क्या कहना चाहते हो? क्या बताओ कहोगे? कि मामू एंजॉय आप कराते हैं, आपका शुक्रिया, या इस तरह का कुछ कहना चाहते हो क्या? आप बता दो, आप क्या कहना चाहते हो? आपको मिस्टर इंडियन हैकर है ना, तो आप बताओ, ऐसे समझो आपको मिस्टर इंडियन हैकर देख रहे हो, तो फिर आप क्या कहना चाहते हो? मैं कहना चाहता हूँ कि इससे भी बेहतरीन वीडियो बनाए और ये जो गाड़ी वाले इससे भी बड़ी गाड़ी इंशाल्लाह लेंगे वो। अच्छा, आई लव यू। चलो ठीक है। आप क्या कहना चाहते हो मिनी पेट वालों को? कहना चाहते हो कुछ? हाँ, उनको पैगाम दो। आपको ऐसे समझो वो आपको देख रहे हैं, आप क्या कहना चाहते हो? कुछ ये कहना चाहता है कि बस से ज्यादा तुम वीडियो बनाओ ताकि हम देखते रहें, पढ़ाई वगैरह का सिलसिला ना हो। मिस्टर बीस्ट सबसे अच्छा व्लॉगर है। अच्छा, ठीक है, चलो ठीक है। तो हर वीडियो पहुंच जाएगा। अल्लाह हाफिज़ कर दो। अगली वीडियो कब आएगी?